तो गाइस आप भी अंडर 10,000 रुपीज में एक वैल्यू फॉर मनी पीसी बिल्ड देख रहे हो जो DDR3 बेस्ड ना हो तो आप एकदम सही वीडियो पे आए हो। यहाँ पे हम लोग यूज कर रहे हैं AMD की तरफ से आने वाला Ryzen 3 2200G, साथ में हम लोगों ने पेयर कराया Galaxy की तरफ से आने वाला A320M मदरबोर्ड। रैम 8GB DDR4 सिंगल स्टिक है एंड जो SSD यूज कर रहे हैं वो कंसिस्टेंट की तरफ से आने वाला 256GB SATA SSD है। पावर सप्लाई एंड कैबिनेट यहाँ पे यूज हो रहा है, वो Zebronics की तरफ से आने वाला एक वैल्यू फॉर मनी कैबिनेट है। टोटल कॉस्ट इस बिल्ड का सिर्फ 9,850 रुपए है, जो इस बजट में आने वाले बाकी सारे पीसी बिल्ड, आई रिपीट सारे पीसी बिल्ड से काफी अच्छा बेटर ऑप्शन है। इस पीसी का डेडिकेटेड वीडियो हमारे चैनल पे ऑलरेडी डल चुका है, आप उसे चेकआउट कर सकते हो। एंड आप लोग नेक्स्ट वीडियो में कितने बजट वाला पीसी देखना चाहते हो आप प्लीज कमेंट करके बताइए। आज की वीडियो के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।